आप सभी को राम राम। इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। स्कॉर्पियो S11 इसके हम रियर ब्रेक शू लगाएंगे। लगाने से पहले हम अच्छे से शैम्पू के पानी से इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। इस तरीके से धोएंगे, फिर हम इसको साफ़ पानी से धो देंगे। इस तरीके से साफ़ पानी से धो के फिर इसमें नए वाले ब्रेक शू हम फिटिंग करेंगे। नए वाले ब्रेक शू ये रहे, ये वाले, ये इसमें हम फिटिंग करेंगे। जो पुराने वाले लेदर है, उसका जो लेदर है वो डाउन हो गया था, हैंड ब्रेक कम काम कर रहा था, इसलिए हम ये न्यू लगा रहे हैं। और ये रहे पुराने वाले, ये देखो, ये रहे पुराने वाले। धारियाँ हो गई इसके अंदर। और इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों को भी। और इस चैनल पर ऐसे ही वीडियो आता रहेगा। बाकी हम ये देखो, ये धारियाँ बहुत दिख रही है इसके अंदर, ठीक है। तो हम ये रिप्लेस करेंगे और दिखाएंगे आपको पूरा फिटिंग करने के बाद में। ब्रेक शू है वो हमने फाइनली लगा दिया है, ठीक है।